हेलो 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 हेलो। कार दोस्तों, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं रोहित मोबाइल यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है यहाँ पे वैसे तो बहुत छोटा सा ट्रिक है। यहाँ पे देख सकते हैं जो कि मेरे पास सैमसंग का फ़ोन है, लेकिन ये फ़ोन जो है बहुत दिनों से मार्केट में चल रहा है और अभी भी ये बहुत तरह से बिक रहा है। ज़्यादातर फ़ोन बिकने वाला अभी है सैमसंग का जो 3-4 मॉडल है, ये अभी भी सबसे ज़्यादा बिकता है। और इस फ़ोन में जो प्रॉब्लम अधिकतर आता है कि मान लीजिए जब माइक ख़राब हो जाता है, उसके बाद जो होता है क्या, जब हम मार्केट वाला माइक लगाते हैं तो इसमें जैसे कि अगले पार्टी को जो आवाज़ जाता है वो करकराहट सा या तो बहुत स्लो आवाज़ जाना, माइक चेंज करने के बाद भी ये प्रॉब्लम आता है। और मेरे साथ जो ये प्रॉब्लम हुआ था, इसका कुछ सल्यूशन है दोस्तों, जो कि आगे हम आपको वीडियो में शेयर करने वाले हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन तो बहुत सारा है, वैसे इस फ़ोन में जो है फ़िलहाल माइक का प्रॉब्लम है और एक फ़ोन था जो कि हम सॉल्व कर चुके हैं। तो चलिए इस फ़ोन को हम साइड कर लेते हैं। लेकिन एक बात समझ लीजिए, ये 1200, B110, B310 और 313, ये 3-4 फ़ोन का मैं सेम प्रॉब्लम से सॉल्व करता हूँ और होता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम चेक कर लेते हैं दोस्तों कि आवाज़ किस तरह से जा रहा है अभी। हेलो हेलो हेलो। तो दोस्तों, यहाँ पे जो था फाइनली इस फ़ोन में प्रॉब्लम है, जो कि माइक के जब इधर से आवाज़ जाता है ना तो बहुत स्लो आवाज़ जाता है, या तो बहुत बार आवाज़ नहीं भी जा पाता है। तो उसका जो सल्यूशन या करकराहट का आवाज़ जाता है, तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, यहाँ का जो माइक आप देख रहे हैं, इसे माइक भी नहीं ख़राब है और फ़ोन भी बिल्कुल ओके है। तो देख रहे हैं यहाँ पे जो पॉजिटिव है उसको निगेटिव में लगाना है और जो निगेटिव है उसको पॉजिटिव में लगा देना है। यहाँ पे देख लीजिए, जो कि पॉजिटिव को हम निगेटिव में और निगेटिव को पॉजिटिव में लगा दिए। अब यहाँ पे आप सोचते होंगे कि यार इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो हो सकता है बोर्ड से प्रॉब्लम हो या तो मेरा माइक ख़राब हो, प्रॉपर माइक नहीं होता है। तो जो मार्केट में माइक आता है यूनिवर्सल, और ख़ास करके 1200, B110 या 310 या 313 में इस तरह का बहुत ज़्यादा हमें प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपका सल्यूशन जो है बस यही है कि माइनस को, जो पॉजिटिव लाइन है उसको आपको निगेटिव में लगाना है और जो निगेटिव है उसको पॉजिटिव में लगा देना है। और फाइनली ये प्रॉब्लम मैं बराबर डेली का 2-4-5 फ़ोन यूज चेक करता हूँ, जो कि ये फ़ोन अधिकतर अभी भी मार्केट में बिक रहा है और है, तो प्रॉब्लम तो आता ही है। आगे आप आवाज़ सुन लीजिए। हेलो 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 हेलो। हूँ ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। हाँ, और ये ट्रिक ऐसा मत सोचिएगा फेक वीडियो है या वर्क नहीं करेगा, जो कि हम मेरे शॉप पे जो काम होता है डेली का, बहुत सारा फ़ोन हम इसमें बहुत सारा फ़ोन आता है, जैसे कि 110, 313 या B310 या 1200 मॉडल, उसमें ये प्रॉब्लम सॉल्व होके जाता है। जो कि अलग से जो मार्केट का माइक आता है उसमें ये प्रॉब्लम होता है, फिर आप साथ वाला माइक लगा देंगे तो प्रॉपर वर्क करेगा। लेकिन जो अलग से यूनिवर्सल माइक आता है उसमें ज़्यादातर हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। और ये फ़ोन जो आया था पहले से ही कहीं किसी शॉप से लौट करके आया था जिसमें कि ये प्रॉब्लम आ रहा था। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नया लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप अपना ख्याल रखें और अपने परिवार का ख्याल अवश्य रखें। वैसे ये छोटा सा वीडियो डालने का कोई इच्छा था नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है, इसलिए हम ये वीडियो अपलोड कर दिए हैं। ठीक है।